ये नज़्म जो अब मैं आपके सामने पेश करने जा रही हूँ, इसमें रूहानियत का वो तसव्वुर है जिसमें इंसान यानी जुज़ कुल से मिलने की कोशिश में एक खास तवाज़ुन भी इख्तियार करता है बाकी सारी हस्ती के साथ। इसका उन्वान है शऊर के सफर में। आसमान के नील में तैरते चांद को छू लूं, तारों की छाओ में तेरे सपने देखूं, हवा के दोष पे उड़ती जाऊं, इतना उड़ूं के सब पंछी पीछे रह जाएं, और जब पलटूं अपने शहर की गलियों में बच्चों के लिए बस ताजा हवा के झोंकों की सौगात खिलाऊं, हरगिज बातें समूह न बांटूं। सूरज का पिघला सोना और चांद की चांदी धरती के हरियाले तन पे देख के झूमूं, फूलों के रंगों से जी भर होली खेलूं, पीले चेहरों पर जीने की ख्वाहिश के सौ रंग सजाऊं, गाते चश्मों के सुर से आवाज मिला कर गाऊं। धरती के सीने से फूटे आबे हयात में जहरे लाहल घोलने वाले गुमराहों को राह दिखाऊं, सब प्यासों की प्यास बुझाऊं, और साकिन झील के सब्ज किनारे वज्द में डूबे बूढ़े दरख्तों के साए में आंखें मूंद के मैं भी बर्फ सफेद परिंदों की सोबत में बैठूं, जंगल जंगल बसने वाले सब मासूम दिलों में झांकूं, उन आंखों के आईनों में बसती तेरी सूरत देखूं, और चाहूं कि उस मासूम लहू के धब्बे अपने दामन से धो लूं, फिर जीना जीना धरती की पाताल में उतरूं, खौलता लावा धातें आग और जाने क्या क्या अंगारों से हीरे कैसे बनते हैं ये देखूं, धरती की हर तह के सिर्रे नेहा का उलझा रेशम बस कुछ ऐसे सुलझाऊं कि मेरे इल्म से कुर्रे अर्ज पे हस्ती के इम्कान के तारों पोत न उलझें, हस्ती की चिलमन के पीछे तू है, मैं तो बस इसे ख्याल से कायनात को बाहों में भरना चाहूं या फिर खुद को उसमें जम करना चाहूं। Really nice.